उसे देखकर अच्छे अच्छे लोग रुख बदल लेते हैं, तो हाथी क्या है। तो आज हम 3 ऐसे जानवरों को बताने वाले हैं जो शेर को अपने सामने कुछ भी नहीं समझते। और लास्ट वाला सबसे हैवी। तो वीडियो को गैप होने से पहले इस वीडियो को एक लाइक करके यहाँ शेयर जरूर से कर लेना, नहीं तो ये वीडियो सच में आपके हाथों गैप हो जाएगी। तो अभी कर दो एक लाइक। नंबर 1 एलिफेंट, जंगल का सबसे भारी और पावरफुल जानवर है। नंबर 2 बफेलो, आपने सोचा भी नहीं होगा, लेकिन ये बफेलो जब अकेला हो तब भी खतरनाक, और जब झुंड में हो तो शेर का गेम ओवर। अफ्रीका में तो शेर इसके पास जाने के लिए 4 बार सोचता है। नंबर 3 हॉनी बजर, बिच्छू। अब असली शौक सुनो, ये छोटा सा हॉनी बजर शेर से 20 गुना छोटा है, लेकिन उसकी हिम्मत शेर से 100 गुना ज्यादा है। तो वीडियो को एक लाइक करने के साथ हमारे इस चैनल को एक सब्सक्राइब भी कर देना।